बकरा ईद के दिन 3 ऐसे काम जो हर मुसलमान को जरूर करने चाहिए, वरना कुर्बानी अधूरी रह जाएगी। बकरा ईद सिर्फ जानवर ज़बह करने का नाम नहीं है। इस दिन के कुछ अहकाम ऐसे हैं जो हर मुसलमान को करने ही करने हैं। पहली चीज, सुबह की नमाज के बाद कुछ न खाना, ताकि आप कुर्बानी के बाद सबसे पहला निवाला उसी गोश्त का खाएं। हदीस से साबित है कि रसूलुल्लाह बकरा ईद के दिन कुर्बानी से पहले कुछ नहीं खाते थे। दूसरी चीज, ईद की नमाज पढ़ना, लेकिन कुर्बानी से पहले। हदीस से साबित है कि हमारी ईद की पहली चीज नमाज है, फिर कुर्बानी। जिसने नमाज से पहले कुर्बानी कर दी वो दोबारा करे। तीसरी चीज, कुर्बानी खुद करना या कम से कम सामने खड़े रहना। रसूलुल्लाह ने हजरत फातिमा से फरमाया, ए बेटी, अपनी कुर्बानी के पास खड़ी हो जाओ, क्योंकि जब पहला कतरा गिरेगा तुम्हारे सारे गुनाह माफ हो जाएंगे। तो याद रखो, बकरा ईद सिर्फ एक रस्म नहीं, ये अल्लाह से वफादारी का इम्तिहान है। क्या हम